Hello, welcome to Arbind Singh Academy. We are discussing improvement in food resources. और आज हम एक सिक्स्थ लेक्चर की बात कर रहे हैं. उम्मीद है कि आपने पहले फर्स्ट टू फाइव लेक्चर देख लिया होगा. अगर नहीं देखा है तो उसे भी देख ले. एंड देयर आफ्टर यू वॉच दिस लेक्चर इट विल बी यूजफुल. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्रॉपिंग पैटर्न. What is the cropping pattern and how to use this? So let me discuss first cropping pattern. Cropping pattern is a type of cropping pattern. Cropping pattern. Why cropping pattern is needed? Let me explain this first. Why cropping pattern is needed? To use, you may write here. To get maximum benefit and optimum use of land, mixed cropping to get maximum benefit and optimum use of land, the cropping pattern is very important step for improvement in food resources, right? Now, so cropping pattern is very, very important step. What type of pattern we should say that these patterns are called beneficial for farmers. So cropping pattern are of different type. Let us see what type of patterns are there. Which is which? First is mixed cropping. Second one is called intercropping. And third one is crop rotation. Mixed cropping, intercropping, and crop rotation. What is mixed cropping? So one by one we will discuss all these things. Cropping pattern are of three type: mixed cropping, intercropping, and crop rotation. So mixed cropping, let me discuss first the mixed cropping. Mixed cropping, what is this? When two or more crops are growing simultaneously. Crops are growing simultaneously. In the same piece of land. Land, that type of agricultural practices called mixed cropping. Agricultural practices called mixed cropping. For example, wheat and maize can grow together, right? Wheat and
mustard can grow together, you know. So groundnut and sunflower. Flower can grow together, so etc. These are the few things, different type of crops which can grow together and they can be growing together for use of maximum benefit and the optimum use of land. So what are the advantages of all this? What are the advantages of mixed crop? Advantages of mixed cropping. First advantage is it increases the soil fertility, right? Second, it reduces the risk of crop failure in case monsoon is not proper, not at time, right? In that case, third is, in case one crop is failed, the other may compensate. Right? Also, this will reduce, it will reduce the use of pesticides as well. So these are the few advantages which is generally happen when farmers are taking and using this type of agricultural practices. Now the next type is called intercropping. So intercropping is what? Intercropping is a agriculture practices when two or more crops are growing together in definite pattern where their requirement of nutrition are different from each other. Such type of agricultural practices practices is called intercropping. For example, one type of pattern can grown up in one row or two row even, and thereafter some different type of crops are grown up. So these are type of fixed growing, right? You may understand that this type of here, the third type of crops been there, then there is again first type of crop is there. So that type of agricultural practices in which two or more type of
crops grown together but in definite pattern. Such type of agricultural practices are called intercropping because their nutrition requirements are different. So each one of them will acquire the sufficient nutrition, right now, and sufficient nutrition available in the soil, sufficient nutrition available in the soil, and they can grow up fastly and yield good production. So here in this way, there will be maximum use of land and maximum benefit of from the land can take place. And in such agriculture practices are called intercropping. For example, we can have a bajra and maize, and maize can grow together, and soybean and maize can grow together, right? Bajra, that is also called finger millet, right? So that is also called finger millet. Bajra and maize can grow together. Soybean and maize can grow together. They need different type of requirements, but in the same soil, each one of them has sufficient nutrition and they can grow up very fastly, and so that they will give the maximum benefit of farming. Now, the third kind of things is called crop rotation. So crop rotation is what? Crop rotation. What is this? So crop rotation is a type of agricultural practices in which what usually they do is ki ek bar ek crop paida kar liye aur uske baad ek crop ho gaya, ek fasal ho gayi, uske baad kya karte hain ki usko harvest karne ke baad ek dusri crop laga dete hain, aur dusri crop lagane ke baad जो होता है वो क्या होता है कि दूसरी क्रॉप फिर धीरे धीरे उसमें ग्रोन अप होकर के निकल जाता है, फिर तीसरी उसमें प्लॉट करते हैं. तो वन बाय वन इन सक्सेशन, इट इज ए प्री प्लांट थिंग्स होती है. सो व्हेन क्रॉप इज ग्रोइंग इन ए पीस ऑफ लैंड, एग्रीकल्चर पीस ऑफ लैंड, वन बाय वन इन सक्सेशन इन प्री प्लान मैनर, देन सच टाइप ऑफ एग्रीकल्चर प्रैक्टिस इज कॉल्ड क्रॉप रोटेशन. सो लेट मी राइट हियर. So when crops are growing up in the same field, same land, one by one in succession, right? Such practices of farming is called crop rotation. One is harvest and then एक पूरी तरह से ग्रो कर लिया, उसके बाद उसको हार्वेस्ट किया, और हार्वेस्ट करने के बाद फिर दूसरी क्रॉप को ग्रो कराया. तो ऐसी स्थिति में इसको हम कहते हैं क्रॉप रोटेशन. इससे क्या होता है, इसके एडवांटेजेज है कि एक हो गया, ये प्री प्लान होता है, इट इज ऑल अबाउट द प्री प्लान. पहले से प्लान होती है कि अब गेहूं की खेती कर लेनी है, उसके बाद उसमें मक्के की खेती करनी है, उसके बाद उसमें धान की खेती करनी है, पैड़ी लगानी है, लाइक दिस. तो इस तरीके का जो क्रॉपिंग पैटर्न होता है, इससे क्या होता है कि सॉइल की फर्टिलिटी तो एक रहती है, तरह तरह के मॉइस्चर और इसके हिसाब से हम डिसाइड कर पाते हैं कि कौन से क्रॉप हमें लगाना है, कौन से क्रॉप नहीं लगाना है. तो डिपेंडिंग अपॉन मॉइस्चर अवेलेबल इन द सॉइल, वी डिसाइड दैट व्हाट टाइप ऑफ क्रॉप विल बी गुड फॉर दिस टाइम पीरियड. तो ये पहले से प्लान रहता है कि इस समय ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है तो ये क्रॉप लगाएंगे, इस समय ह्यूमिडिटी कम होती है, मॉइस्चर कम होता है तो मॉइस्चर ज्यादा होता है,
तो ये क्रॉप लगाएंगे। तो ये पहले से प्री प्लांट होता है और एक के बाद एक होता है, ये साथ साथ नहीं होते। इंटरक्रॉपिंग में और मिक्स क्रॉपिंग में क्या हो रहा था कि चीजें साथ साथ हो रही थी, इसमें साथ साथ नहीं हो रही, इसमें एक के बाद एक हो रही है। तो इस टाइप के एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेज को हम कहते हैं क्रॉप रोटेशन। ठीक है, तो इस तरीके के प्रैक्टिसेज से एडवांटेजेस क्या क्या है उसको आप सीखते हैं। एडवांटेजेस क्या क्या है, इस तरह के प्रैक्टिस का क्या एडवांटेजेज है, एडवांटेजेज तो इसके एडवांटेजेज क्या क्या है। पहला एडवांटेज ये है कि इट इज हेल्पफुल हेल्पफुल इन मेंटेनिंग मेंटेनिंग द न्यूट्रिशन ऑफ सॉइल न्यूट्रिशन ऑफ सॉइल। एक तो ये फायदा होता है। दूसरा फायदा होता है इट इज हेल्पफुल टू इंक्रीज द प्रोडक्शन इंक्रीज द मैक्सिमम प्रोडक्शन इंक्रीज द प्रोडक्शन फ्रॉम सेम फील्ड सिंगल फील्ड सिंगल क्रॉप। एक ही क्रॉप से ज्यादा प्रोडक्शन निकाल सके, इसके लिए ये हेल्पफुल होता है। इट इज ऑल्सो हेल्पफुल ऑल्सो हेल्पफुल इन रिप्लेस रिप्लेनिशमेंट रिप्लेनिशमेंट ऑफ फर्टिलिटी ऑफ सॉइल ऑफ फर्टिलिटी ऑफ सॉइल फर्टिलिटी ऑफ सॉइल। जो न्यूट्रिशन लॉस्ट हो जाती है एक फसल के बोने से या एक फसल के कल्टीवेट करने से फार्मिंग करने से, बहुत सारे जैसे एक पर्टिकुलर फसल को क्या चाहिए, हो सकता है एक पर्टिकुलर फसल को बहुत ज्यादा फास्फोरस चाहिए, तो व्हाट सॉइल में जितनी ज्यादा फास्फोरस है उसको क्या करेगा वो एब्जॉर्ब कर लेगा यूज कर लेगा। अब उसमें फास्फोरस की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, लैकिंग हो जाएगी। अब वो फास्फोरस दोबारा कब आएगा, अगर उसी फसल को हम दोबारा बोए तो फिर वो फसल अच्छी नहीं हो सकती। उस फसल में क्या होगा कि फिर से उसको फास्फोरस ज्यादा चाहिए, तो फास्फोरस ज्यादा चाहिए, फास्फोरस उस सॉइल में है नहीं इतनी ज्यादा, एग्जाम्पल के तौर पर हम ले रहे हैं। और उसमें अब इसलिए फास्फोरस दोबारा कब आएगा, जब थोड़े टाइम हम उसको छोड़ देंगे, उस क्रॉप को नहीं बोएंगे, ऐसे क्रॉप को हम उसमें कल्टीवेट करेंगे जो हो सकता है कि जिसको नाइट्रोजन की ज्यादा जरूरत है, जिसको किसी और चीज की फास्फेट की ज्यादा जरूरत है या किसी और चीज की जरूरत ज्यादा है। तो ऐसे हम क्रॉप को इस्तेमाल करेंगे जिसको फास्फोरस की यूज कम चाहिए, उसको फास्फोरस कम चाहिए, तो थोड़ा टाइम गैप मिल जाएगा। टाइम गैप दूसरा क्रॉप रोटेट करने से जिसको फास्फोरस की कम यूटिलाइजेशन चाहिए उसमें टाइम गैप मिल जाएगा, और टाइम गैप मिल जाएगा तो क्या होगा कि इसमें दोबारा रिगेन कर लेगा और एक एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फास्फोरस फिर से जमा हो जाएगा। फिर दोबारा जब हम कल्टिवेट करेंगे पहले वाली क्रॉप को तो उसमें जो उसकी प्रोडक्शन होगी वो सफिशियंट होगी। तो इस तरीके से क्रॉप रोटेशन से क्या फायदा होता है कि क्रॉप रोटेशन से जो होती है वो फर्टिलिटी की रिप्लेनिशमेंट होती रहती है, जो न्यूट्रिशन होती है उसकी रिप्लेनिशमेंट होती रहती है, और जो क्रॉप का प्रोडक्शन है वो लगातार बढ़ता रहता है। तो ये फायदे हैं। तो अभी हमने देखा कि क्रॉप मिक्स क्रॉपिंग से क्या क्या फायदे हैं। मिक्स क्रॉपिंग क्या होता है कि जब एक से ज्यादा हम फसल को एक से ज्यादा टाइप के क्रॉप को एक साथ ग्रो करते हैं और रैंडमली ग्रो कर रहे हैं। रैंडमली मिक्स क्रॉपिंग में क्या होता है कि एक यहाँ पे है तो दूसरा जो है यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, इस तरह का है मिक्स क्रॉपिंग, और इसी में दूसरा क्रॉप कहीं यहाँ पे है कहीं यहाँ पे है कहीं यहाँ पे है कहीं यहाँ पे है कहीं यहाँ पे है, और इसी में हो सकता है तीसरा क्रॉप भी हो कहीं कहीं एक एक लगा हो। तो इस तरह के क्रॉपिंग पैटर्न को हम क्या कहते हैं, मिक्स क्रॉपिंग कहते हैं। और इससे क्या फायदा होता है, इससे ये फायदा होता है कि जो लैंड है उसका ऑप्टिमम यूज हो सके और जो बेनिफिट है वो फार्मर को ज्यादा से ज्यादा मिल सके।
ये इसके फायदे हैं। प्लस इसके फायदे क्या है कि ये जो है फर्टिलिटी जो होती है उसको, सॉयल की फर्टिलिटी उसको मेंटेन करके रखता है, इंक्रीज करता है, क्योंकि ये तरह तरह के जो है राइबोजोम्स और ये सारी जो बैक्टीरियाज होते हैं जो सॉयल की फर्टिलिटी को करते हैं, डिकम्पोजिशन के जरिए मेंटेन करते हैं, उन सब का एक्टिव बहुत ज्यादा वैरायटी होती है। बहुत ज्यादा वैरायटी होने से क्या होता है कि उसकी फर्टिलिटी जो होती है सॉयल की वो मेंटेन रहती है। दूसरा, एक क्रॉप अगर फेल हो जाए, मान लीजिए कि किसी को बहुत ज्यादा थोड़ा पानी चाहिए, किसी को कम भी पानी मिलने से काम चल जाएगा। अगर मानसून कम हुआ तो जिसको कम पानी मिलने से काम चल रहा था वो क्या करेगा, वो फिर भी अच्छा हो जाएगा। जिसको ज्यादा पानी मिलने से काम चल रहा था वो खराब हो जाएगा। तो क्रॉप फेलियर का रिड्यूस जो रिस्क है वो जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो अगर बहुत ज्यादा बारिश हो गई तो जिसको कम पानी चाहिए था वो खराब हो जाएगा, जिसको ज्यादा पानी चाहिए था वो ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है टू डिफरेंट टाइप ऑफ क्रॉप्स अगर एक साथ ग्रो करें तो उसमें क्या होता है कि क्रॉप फेलियर का रिस्क जो है वो कम हो जाता है। एक चीज फेल हो भी जाए तो दूसरा जो है वो थोड़े बहुत कंपनसेट कर देता है। और इस तरह से दूसरा कि जो पेस्ट्स होती हैं उनका हम मिनिमम इस्तेमाल करते हैं, ये भी रिड्यूस होता है, क्योंकि एक पेस्ट एक क्रॉप के लिए यूजफुल होगा, दूसरे के लिए हार्मफुल हो सकता है। तो लोग क्या करते हैं कि पेस्ट को कम से कम इस्तेमाल करते हैं, और इसके जरिए जो है फिर जो उसकी न्यूट्रिशन रहती है, जो क्रॉप की रहती है न्यूट्रिशन, उसमें केमिकल इफेक्ट कम से कम रहता है और न्यूट्रिशन मेंटेन रहता है। तो ये होता है। तीसरा, इंटरक्रॉपिंग में क्या करते हैं कि इंटरक्रॉपिंग में दो या दो से अधिक तरह के चीजें एक साथ ग्रो करते हैं। अब उनमें लेकिन एक फिक्स पैटर्न पे होती है, जैसे एक रो एक एरी लगा दिया इसकी, दूसरी एरी लगा दिया उसकी, या दो एरी इसकी लगा दिया, दो एरी उसकी लगा दिया। तो ऐसे में क्या होगा कि इस तरीके से जो न्यूट्रिशन होती है वाटर सॉयल के अंदर वो अलग अलग, चूंकि इनको कुछ और चाहिए न्यूट्रिशन, इनको कुछ और चाहिए, तो जो इनको चाहिए वो ये ले लेते हैं, ऑब्जर्व कर लेते हैं, जो इनको चाहिए वो ये ऑब्जर्व कर लेते हैं। एक को नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए सपोज करो तो नाइट्रोजन ज्यादा ऑब्जर्व कर लेगा, एक को फॉस्फोरस ज्यादा चाहिए तो फॉस्फोरस ऑब्जर्व कर लेगा। तो इस तरीके से इनको क्या होता है कि ये इंटरक्रॉपिंग करने से ये इसके फायदे हैं, और इसमें एडवांटेजेस यही होता है। इसके एडवांटेजेस अगर हम लिखें तो क्या लिखेंगे एडवांटेजेस, पहला ये होगा कि इट इंश्योर मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ न्यूट्रिशन, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ न्यूट्रिशन, यूटिलाइजेशन ऑफ न्यूट्रिशन सप्लाइड, न्यूट्रिशन सप्लाइड। एक हम अगर ऑर्गेनिक का मैन्योर मान लीजिए सप्लाई करते हैं तो उसमें तरह तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, एक प्लांट को एक ही चाहिए दूसरा नहीं चाहिए, तो दूसरा उसमें पड़ा रहेगा। और जब अलग अलग तरह के प्लांट होंगे तो वो कोई जिसको जो चाहिए वो ले लेगा। तो इस तरीके से हम कहते हैं कि मान लीजिए कि खाना ही हम बनाते हैं, जनरली जो पार्टी वगैरह में जाते हैं तो तरह तरह की डिशेज होती है, और तरह तरह की डिशेज होती है। एक आदमी को मटर पनीर बहुत अच्छा लगता है तो मटर पनीर खाता है, दूसरे आदमी को मटर पनीर अच्छा नहीं लगता लेकिन उसको कुछ और अच्छा लगता है, उसको मलाई कोफ्ता अच्छा लग रहा है तो मलाई कोफ्ता लेगा, किसी को चिकन अच्छा लगता है तो चिकन लेगा, जो चिकन नहीं खाते वो चिकन नहीं लेंगे। तो जिसको जो चाहिए, इसलिए अलग अलग वेराइटी रखी जाती है कि जिसको जो चाहिए जो पसंद होगा वो ले लेगा, वो खा लेगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी न्यूट्रिशन सॉयल के अंदर बहुत सारे हैं, हर एक प्लांट की अलग अलग रिक्वायरमेंट है और जिसकी जो रिक्वायरमेंट है वो उसमें से ले लेगा। तो इस तरीके से ये एक इंश्योर करता है कि जो आपने सप्लाई किया, जो आपने न्यूट्रिशन सॉयल को सप्लाई किया उसका मैक्सिमम यूज हो जाए, और मैक्सिमम यूज होने के लिए इंटरक्रॉपिंग बहुत एक इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। दूसरा इसका एडवांटेज ये है कि सपोज कीजिए कोई बीमारी हो गई फसल में, कोई डिजीज हो गई, तो एक फसल की, हर एक फसल की डिजीज अलग अलग होती है, तो एक फसल में अगर डिजीज हो भी गई तो दूसरा फसल जो है फिर भी वो कुछ ना कुछ सप्लाई दे जाएगा, वो खराब नहीं होगा। तो इन केस ऑफ डिजीज इन वन क्रॉप अदर कैन बी सेव, अदर कैन बी
produce. Other crop can be, can give, other crop can give production, can give output or production, right? ये भी होता है. तीसरा होता है कि ये जो है ये भी soil की fertility को use करने में जो होता है, जो fertility को maintain करने में बहुत ज्यादा helpful होता है. तो ये सारी बातें crop pattern के बारे में हमने सीखा, और crop pattern इस तरीके से आप cropping pattern के जरिए soil की fertility को maintain कर सकते हैं, और soil की fertility को maintain कर सकते हैं, और इसके अलावा जो है वो आप लैंड से मैक्सिमम उसका यूज कर सकते हैं, ऑप्टिमम यूज कर सकते हैं, और मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं. तो इससे ज्यादा बेनिफिट होगा, ज्यादा प्रोडक्शन होगा, तो इस तरह से ये भी हेल्पफुल है हमारी फूड रिसोर्सेज को इंक्रीज करने में और इंप्रूव करने में. सो इंप्रूवमेंट ऑफ फूड रिसोर्सेज कैन टेक्स प्लेस बाय क्रॉप पैटर्न, चेंजिंग ऑफ क्रॉप पैटर्न और डिफरेंट क्रॉप पैटर्न ऑल्सो. तो ये हेल्पफुल एक स्टेप है, इसलिए इस पे भी ध्यान देना चाहिए, और ज्यादा से ज्यादा ऑप्टिमम जो यूज है लैंड का वो होना चाहिए, और साथ के साथ प्रोडक्शन भी इंक्रीज होनी चाहिए. सो इस तरीके से क्रॉपिंग पैटर्न हेल्पफुल है हमारे लिए, और आप जो मुझे लगता है, उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से इसको समझ गए होंगे, और अगली क्लास में फिर हमारी मुलाकात होती है. तब तक के लिए नमस्कार. Thank you very much. Keep watching. God bless.